ये हम आपको टैग पहले लोड करने का तरीका बताते हैं। इसको यहाँ से पकड़ के इस तरीके से इसको पुश करें, इसको उल्टा घुमा के ऊपर की तरफ कर लेते हैं। अब ये दरमियान में जो खून की नाली है, एहतियात करते हैं कि पिन के ऊपर नहीं लगना चाहिए। उसके बाद इसको ऐसे पकड़ के होल्ड करके मजबूती के साथ जानवर हिले ना। ठीक है, अब इसको बाउंड अगर हो जाए पुराना पार्ट, स्प्रे लगा ओके। हाँ ये कटिया